इंडिया न्यूज 24 टीवी में आपका स्वागत है। अनूपगढ़ के पास गांव 75 जीबी में लगाया कैंप है, जिसमें डॉक्टरों ने किया फ्री चेकअप और मरीजों को दी दवाइयां, जिसमें बुखार, खांसी आदि की दवा दी। रामसिंहपुरा से आए डॉक्टरों की टीम ने क्षेत्रवासियों का किया फ्री चेकअप। 75 जीबी ग्राम पंचायत, 74 जीबी अलग अलग क्षेत्रों से आए मरीजों को निःशुल्क दवा वितरण की। कर्मजीत कौर, आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं कुलदीप, वाहन चालक प्रितपाल कौर, सुनील कुमार, डॉक्टर जय किशन, रमनदीप कौर, सरपंच राजकुमार द्वारा लगाया गया कैंप। सभी को फ्री में मेडिसिन और चेकअप करवाया। सरपंच ने बताया कि यह टीम रामसिंहपुरा से आई है।